देखो बच्चों, अपने पास एक ट्रैक्टर है जिसमें बजरी लोड हो रखी है। अब इसको लेके चलते हैं अपन। चलो। अरे देखो बच्चों, ये तो फंस गया अपना ट्रैक्टर इस पानी के अंदर। तो इसके लिए अपने को जेसीबी को बुलाना पड़ेगा जो इस पानी से इस ट्रैक्टर को निकाल सके। तो देखते हैं, जेसीबी वाले को बुलाते हैं। तो बच्चों, अपने पास ये जेसीबी खड़ा है, इसकी मदद से अपन उस ट्रैक्टर को निकालेंगे। तो चलो जेसीबी को लेके चलते हैं। तो देखो बच्चों, ट्रैक्टर के पास अपना जेसीबी आ चुका है। तो जेसीबी को ट्रैक्टर से टोचन करते हैं, फिर इस ट्रैक्टर को निकालने की कोशिश करेंगे अपन। तो देखते हैं बच्चों, इसके लिए कुछ लेके आना पड़ेगा टोचन करने के लिए। तो देखो बच्चों, इस ट्रैक्टर को इस जेसीबी को बांध रहा हूँ जिससे कि ये ट्रैक्टर निकल सके। तो चलो जेसीबी वाले को बोलते हैं इस ट्रैक्टर को निकालने की कोशिश करें। तो चलो जेसीबी वाले निकालो धीरे धीरे। और ये देखो, ये तो जेसीबी भी खड़ा हो रहा है बच्चों, देखो। अरे ये तो जेसीबी भी खड़ा हो रहा है, ये देखो अपना ट्रैक्टर निकल गया है। अरे वाह, चलो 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 आगे चलो। ये देखो, जेसीबी की मदद से अपने ट्रैक्टर को निकाला अपन ने। अरे वाह, चलो चलो। देखो बच्चों, अपना ट्रैक्टर निकल गया है। अरे वाह, अब तो अच्छे से चल रहा है अपना ट्रैक्टर बच्चों, देखो। अरे वाह, देखो निकल गया।